हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। माय डियर पेरेंट्स, आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सीज़न चेंज हो रहा है। अब आने वाली हैं सर्दियाँ, और जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं बच्चों को सूखी खांसी, कफ, जुखाम, ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं, जिससे कि हर पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और डॉक्टर के क्लिनिक के चक्कर लगने ही लगते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर जो आज वीडियो लेकर आई हूँ वो हो सकता है आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहे। ठीक है, मैं समय समय पर बहुत सारी वीडियोस बनाती रहती हूँ। जैसे ही सीज़न चेंज होता है, सर्दी खांसी हो रही है, सूखी खांसी हो रही है, कफ वाली खांसी हो रही है, तो बच्चों को क्या करना चाहिए। लेकिन अभी मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि मैम सूखी खांसी के लिए बताइए, अगर सूखी खांसी बच्चों को हो तो हमें अपने बच्चे के लिए क्या करना चाहिए। ठीक है, तो पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि सूखी खांसी होती कैसी है। देखिए, अगर कफ़ वाली खांसी है तो बच्चा अगर कफ़िंग करेगा तो जो कफ़ है बच्चे के गले में गड़गड़ाएगा। ठीक है, और इतनी ज़ोर से आवाज़ आपको आराम से समझ में आएगी। जब बच्चा कफ़िंग करेगा, खांसेगा, तो आप आराम से महसूस कर सकते हैं कि बच्चे के गले में कुछ सब्सटेंस है, लिक्विड है, वो बच्चे को प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। सूखी खांसी में क्या हुआ, बच्चा खांसेगा, बच्चे के गले में दर्द होगा, बच्चा दूध नहीं पी पाएगा। ठीक है, और बहुत ज़्यादा मतलब खर खर की आवाज़ आने लगेगी। तो जब सूखी खांसी होती है तो बच्चे का गला बहुत दुखने लगता है और बच्चा कुछ भी दूध वूध नहीं पीता, खाना पीना उसका छूट जाता है। तो ऐसे में हम क्या करें कि हमारा जो बच्चा घर पर ठीक हो जाए, हम फर्स्ट रेमेडी क्या यूज़ कर सकती हैं। तो यह मैं यहाँ पर मैं बात करूँगी बहुत छोटे बच्चे के लिए। अगर आपका बच्चा छोटा बच्चा है, नवजात है, 0 से 3 मंथ तक का है, या फिर 0 से 6 मंथ तक का है, जिसको कि आप कोई होम रेमेडीज़ पिला नहीं सकते हैं, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं। बिल्कुल नवजात है, 1 महीने तक का बच्चा है, तो प्लीज़ आप डॉक्टर को ज़रूर उसको दिखा लें। ठीक है, कोशिश करें डॉक्टर को दिखा लें। फिर भी मैंने कुछ वीडियोस बना रखी, जैसे अजवाइन की पोटली को कैसे यूज़ करें बच्चे के लिए। अगर छाती में कफ जमा है, या खांसी हो रही है, या नाक बंद है, या बहुत ज़्यादा नाक बह रही है, तो प्लीज़ वो वीडियो ज़रूर देखें, अजवाइन की पोटली वाली, स्पेशली छोटे बच्चों के लिए, जिसका कि लिंक मैंने आई बटन पर दे रखा है। प्लीज़ आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर मैं जो दूसरी रेमेडी के बारे में बताने वाली हूँ कि आपका बच्चा 0 से लेकर 6 मंथ तक का है, तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। ध्यान रखिए, बहुत छोटा बच्चा है, डॉक्टर से ही दिखाएं। ये जो मैं बता रही हूँ आप 2nd मंथ, 3rd मंथ, 4th मंथ, 5th मंथ तक के बच्चे या 6 मंथ तक के बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हैं। और भी मैं आपको बता दूंगी कि और किस एज के बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आप सभी जानते हैं पान के पत्ते अगर आपके घर के आसपास इजीली मिल जाते हैं, पनवाड़ियों की दुकान आराम से आपके घर के आसपास होती है, तो कुछ पान के पत्ते ले आइए, उनको आप तवे पर अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए, और गर्म करने के बाद आप अपने बच्चे की चेस्ट पर उन पान के पत्तों को बांध दीजिए, किसी कपड़े से उनको रैप कर दीजिए, ताकि छाती या बच्चे की कसी रहे। ठीक है, और उनको ओवरनाइट आप छोड़ दीजिए, यानी फुल नाइट बच्चे को वो पान के पत्ते आप लगा के छोड़ दीजिए। पत्ते इतने गर्म होने चाहिए कि बच्चे की स्किन पर रैश ना आ जाए, बच्चे की जो स्किन है वो जल ना जाए। आप उसको टच करके देखें कि हाँ, आपको वो गर्म फील नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब उसमें गर्मी नहीं है, आपको जलन नहीं हो रही, तो आराम से आप उन पान के पत्तों को बच्चे की चेस्ट पर बांध कर छोड़ दें। आप ऐसा 3 और 4 डेज़ रेगुलर करें, बच्चे की खांसी धीरे धीरे करके इम्प्रूव होने लगेगी। ठीक है, क्योंकि छोटा बच्चा है, हर माँ बाप डरता है कि हम अपने बच्चों को होम रेमेडी दें या नहीं दें। तो आप ये करके देख लें, तो बच्चे की खांसी में तुरंत आराम आपको मिलता नज़र आएगा। साथ ही साथ आप अपने डॉक्टर की भी एडवाइस ले सकते हैं। कोई पिलाने वाली दवाई अगर डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप ज़रूर अपने डॉक्टर से एडवाइस लें और ज़रूर बच्चों को पिलाने वाली दवाई पिलाएं। अब हम बात करते हैं 6 मंथ से लेकर 1 ईयर तक के बच्चे को आप क्या दे सकती हैं सूखी खांसी में। सबके घर में जीरा आराम से मिल जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, 1 चम्मच जीरा लेना है और 1 गिलास पानी, जिसमें कि आप पानी पीते नॉर्मल ग्लास आप ले लीजिए, तो उस पानी में आप उस 1 चम्मच जीरे को डाल दीजिए। पानी को तब तक आप बॉईल करते रहिए जब तक कि जो जीरे का रस उसमें अच्छी तरीके से ना मिल जाए और पानी आपका हाफ जो गिलास ना रह जाए, मीन्स हाफ गिलास रह जाना चाहिए। फिर आप उस जीरे के पानी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं देना, हल्का गुनगुना रहना चाहिए। उस जीरे के पानी को एक एक चम्मच
सुबह दोपहर शाम आप अपने बच्चे को दे दीजिए। ठीक है, अगर आपको लग रहा है कि हाँ थोड़ा थोड़ा राहत मिल रही है तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे अब मैंने आपको बताया सुबह दोपहर शाम एक टाइम और बढ़ा दीजिए, आप 4 बार दे सकते हैं, 3 बार की जगह आप 4 बार दे सकते हैं। बच्चे को धीरे धीरे जो सूखी खांसी में आराम मिलना लगेगा। ठीक है, अगर बच्चे को सूखी खांसी है तो बहुत जल्दी ये इफ़ेक्ट करेगा जीरे का पानी। ठीक है, तो जो आपके 6 मंथ से लेकर 1 ईयर तक के बच्चे को आप ये दे सकती हैं। साथ ही साथ आप डॉक्टर की भी दवाई भी अपने बच्चे को दे सकती हैं। लेकिन जिन पेरेंट्स को बहुत डर रहता है कि हम क्या खिलाएं क्या पिलाएं, बच्चे को प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी, लेकिन जीरे के पानी से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बच्चे को ना मिर्च लगेगी ना कुछ भी होगा, आराम से बच्चों से डाइजेस्ट कर पाएगा और खांसी में बहुत राहत उसको मिलेगी। अब हम यह बात करेंगे 1 साल के से बड़े बच्चे यानी 1 ईयर प्लस के बच्चों के लिए हम सूखी खांसी में क्या दे सकते हैं। तो जो 1 साल का बच्चा है आराम से थोड़ा सा सॉलिड फूड खाने लगता है, यानी 6 महीने के बाद ही हम बच्चे को सॉलिड फूड देने लगते हैं, तो इतने बड़े बच्चे को हम काढ़ा बना के दे सकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए आपको क्या करना है, आधा चम्मच आप अदरक का रस ले लें। ठीक है, थोड़ा सा गुड़ का एक पीस ले लें, 2-3 लौंग, 2-3 काली मिर्च, साथ ही साथ 1 चम्मच अजवाइन पिसी हुई ले लें। पिसी हुई मिल जाए ठीक है, अगर नहीं पिसी हुई है तो आप साबुत अजवाइन ले सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई हो, 1 छोटा सा गुड़ का पीस, 1 चम्मच अजवाइन, 2-3 लौंग, 2-3 काली मिर्च और आधा चम्मच अदरक का रस। ठीक है, ये सारे इंग्रेडिएंट ले लें, 1 गिलास पानी लें और उसमें ये सारा आप डाल दीजिए। अच्छी तरह से बॉईल करते रहिए, बॉईल करते रहिए। बॉईल करने के बाद जब ये थोड़ा सा बचे मीन्स आधा बचे, फिर इस पानी को, इस काढ़े को आप अपने बच्चे को पूरे दिन में 3-4 बार 1-1 चम्मच पिलाती रहिए। ठीक है, पिलाने से आप देखेंगे आपको डे 1 से ही धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट मिलने लग जाएगा सूखी खांसी में। अगर बच्चे का गला दर्द है वो भी सूख जाए, वो भी मतलब एक गले को सेक मिल जाएगा, और जो बच्चे का गला जो दर्द कर रहा है, खरखर की आवाज़ आ रही है और जो सूखी खांसी है उसमें बच्चे को तुरंत आराम मिलने लग जाएगा। तो ये आप अप्लाई अपने बच्चे में कर सकती हैं और इसमें ऐसा कोई रिस्क की वाली बात नहीं कि बच्चे को मिर्च तो नहीं लगेगी, कोई दिक्कत तो नहीं होगी। 1 साल का बच्चा है, आराम से इसको आप थोड़ा थोड़ा करके पिलाएंगे तो उसे कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि उसमें गुड़ मिला हुआ है। ठीक है, तो ये आप जो रेमेडी है अप्लाई कर सकती है सूखी खांसी में। ठीक, तो ये मैंने आपको एज के अकॉर्डिंग 3 जो रेमेडी बताई हैं वो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब मैं बात करूँ पान के पत्तों की, जो कि मैंने छोटे बच्चों के लिए बताई थी, वो आप 6 मंथ प्लस के बच्चों को भी लगा सकते हैं, 1 साल बड़े बच्चों को भी लगा सकते हैं, 2 साल बड़े बच्चों को भी लगा सकते हैं। तो पान के पत्ते आप हर एज के बच्चे को अप्लाई कर सकते हैं और पिलाने वाली भी जो रेमेडी है वो भी आप दे सकते हैं। लेकिन जो छोटा बच्चा होता है उसको हम ये सारी चीज़ें नहीं दे सकते, इसलिए आप सिर्फ और सिर्फ उसके लिए आप पान के पत्ते ही यूज़ करें और अपने डॉक्टर से एडवाइस आप ले सकते हैं। तो बच्चा बहुत जल्दी सूखी खांसी में उसको इम्प्रूवमेंट मिल जाएगा। ठीक है, तो माय डियर मॉमीज़, माय डियर पेरेंट्स, आई होप ये रेमेडीज़ आपके लिए यूज़फुल रहे। तो अगर आपके बच्चे को सूखी खांसी कभी हो तो प्लीज़ ये रेमेडी आप ट्राई करके देख सकती हैं। मैंने ट्राई की है और कोशिश यही रहती है कि मैं आपके लिए बेस्ट लेकर आऊँ, जो कि आपके बच्चे के लिए कोई भी नुकसान ना हो, कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम बहुत बार आपको हो चुकी है या बार बार होती है या फिर फर्स्ट टाइम आप इसको फेस कर रहे हो तो आप ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा। ठीक है, तो माय डियर मॉमीज़, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।